आज हम देखेंगे 25 दिसंबर 2018 कौन कौन से करंट अफेयर हमारे लिए इम्पोर्टेंट हो सकते हैं। सबसे पहले क्या है, बोगीबिल ब्रिज। कौन सा ब्रिज? बोगीबिल ब्रिज। पहली बात तो इसकी चर्चा हम पहले कर चुके हैं। ये बोगीबिल ब्रिज कहाँ पर बना है? ब्रह्मपुत्र नदी के पार बना है, ब्रह्मपुत्र नदी पर। और ये ब्रह्मपुत्र नदी पर कौन से नंबर की परियोजना है? चौथे नंबर की। इससे पहले 3 परियोजना और है, तो ये भी पूछा जा सकता है कि भाई बोगीबिल ब्रिज ब्रह्मपुत्र नदी पर कौन से नंबर की परियोजना है? चौथे नंबर की परियोजना है। असम में एक कौन से 2 शहरों को जोड़ेगा? डिब्रूगढ़ और धेमाजी को जोड़ेगा। किसको? डिब्रूगढ़ और धेमाजी को। इसके अलावा असम और अरुणाचल प्रदेश के पूर्वी हिस्से को जोड़ने का काम करेगा कौन? बोगीबिल ब्रिज। इसका आज उद्घाटन किया गया। इसकी खास बात क्या है कि ये डबल डेकर है। इसके नीचे तो 2 लाइन वाला रेलवे ट्रैक है और उसके ऊपर एक 3 लाइन वाली सड़क है। तो ये डबल डेक ब्रिज ये है बोगीबिल ब्रिज। अरुणाचल प्रदेश और असम को जोड़ेगा। असम के तिनसुकिया को और अरुणाचल प्रदेश के नाहरलागुन के बीच ट्रेन समय भी कम हो जाएगा। 1997 में इस ब्रिज का पत्थर रखा गया था। नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर रेलवे ने इस ब्रिज को बनाया। तो ये बोगीबिल ब्रिज भारत का सबसे लंबा रेल सड़क पुल है। ये पहले भी हम बता चुके हैं। अगली न्यूज़ है वो क्या है? फौज का कीड़ा, आर्मी मैन बिल। फौज का कीड़ा क्या है कि तमिलनाडु सरकार ने हाल ही में किसानों को एक आक्रामक कीटों से लड़ने के लिए जागरूकता कार्यक्रम शुरू किया है। अभी पहली बात तो ये जो कीड़ा है, फौज का कीड़ा जो नाम है, ये कौन से खेतों में गड़बड़ करता है? मक्का के खेतों में गड़बड़ करता है। और ये स्पेशल कर्नाटका, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार इधर गड़बड़ करता है। इसके अलावा नॉर्थ अमेरिका में भी मक्का के कीट, ये कहाँ से आया है? फौज का कीड़ा नॉर्थ अमेरिका से आया। 2016 में अफ्रीका पहुंचा और फिर अफ्रीका से पहुंचते पहुंचता भी इसके भारत में पहुंचने की संभावना हो गई। तो ये ध्यान में रखना है भाई, फौज का कीड़ा कौन सी फसल को प्रभावित करता है? मक्के की फसल को प्रभावित करता है। और कहाँ से आया? उत्तरी अमेरिका से ये आया है। इसके अलावा इंडियन गवर्नमेंट एक एक्ट लाने, जो हमारा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000 में आया था, ठीक है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000 में आया था। तो उसकी धारा 79 में संशोधन करने की बात कर रही है, 79 में। क्यों? क्योंकि इसलिए करना चाह रहे हैं कि व्हाट्सएप, फेसबुक और अन्य ऑनलाइन जो प्लेटफॉर्म है, ट्विटर वगैरह, वहाँ पर फेक न्यूज़ ज़्यादा प्रसारित हो रही है। इससे क्या है कि समाज की जो एक यूनिटी है उसको वो भंग हो रही है और लोग क्या है कि कंफ्यूज ज़्यादा हो रहे हैं। तो इसलिए IT एक्ट की धारा 79 में बदलाव करने के 2 प्रावधान किए गए। पहले प्रावधान तो क्या किया गया कि अभी मान लो व्हाट्सएप पर कुछ गड़बड़ मैसेज है तो उसके लिए फिर उसको ट्रैक करना और ट्रेस करना और उसको एन्क्रिप्शन को ब्रेक करने के लिए अमेरिका से कॉन्टैक्ट करना पड़ता है, वहाँ हेडक्वार्टर में, और वहाँ पर टाइम बहुत ज़्यादा लगता है। तो लोकल पुलिस थाने तो ऐसी कंप्लेंट को दर्ज करने से इनकार कर देते हैं या फिर उसको पेंडिंग में डाल देते हैं। अब क्या है कि इस एक्ट में संशोधन के माध्यम से क्या करना चाह रहे हैं कि अगर मान लो सरकार इन व्हाट्सएप पे कोई फेक न्यूज़ आ रही है तो कोई इन्फॉर्मेशन चाहे तो 72 घंटे के अंदर व्हाट्सएप को सरकार को ये सूचना देनी पड़ेगी या फेसबुक को सरकार को ये सूचना देनी पड़ेगी। इसके अलावा जो व्हाट्सएप या फेसबुक, उसको एक नोडल अधिकारी की भी नियुक्ति करनी पड़ेगी। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा कि जो ऐसे आप कोई भी चैटिंग है तो उसको एनस्क्रिप्टेड है तो उसको कोई भी ब्रेक नहीं करता, कोई भी सिक्योरिटी एजेंसी उसके अंदर उसको हैक नहीं कर सकती या कोई उस मैसेज को पढ़ नहीं सकते। बीच में इंटरसेप्ट करके, मोबाइल लेकर तो पढ़ सकते लेकिन इंटरसेप्ट करके नहीं पढ़ सकते। लेकिन अगर इस एक्ट में ये संशोधन किया जाता है तो फिर एजेंसी जो हमारे हैं वो पढ़ सकती है। तो इसलिए सरकार चाहती है कि इसके अंदर संशोधन करना चाहती है। लेकिन ये मीडिया के अंदर ये चल रहा है कि भाई सरकार वो प्राइवेसी में हैक करना चाहती है। तो दैट इज़ द इश्यू। और सुप्रीम कोर्ट और जो भी होगा वो अपने लिए इम्पोर्टेंट ये है कि IT एक्ट की कौन सी धारा के अंदर संशोधन की बात चल रही है, 79 के अंदर, फेक न्यूज़ को कंट्रोल करने के लिए। अगली न्यूज़ क्या है? नेशनल टेस्टिंग एजेंसी NTA। पहली बात तो ये नेशनल टेस्टिंग एजेंसी कौन से मंत्रालय के अंदर में आती है? मानव संसाधन विकास मंत्रालय के अंडर में आती है। और ये नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट, ठीक है, NET, जिसके अलावा JEE मेन इंजीनियरिंग की परीक्षा कराने के लिए अब ये पॉसिबिलिटी मानी जा रही है कि 2020 तक इस विभिन्न राज्यों की बोर्ड परीक्षाओं को भी आयोजित कराएगी। इसके अलावा ये जो JEE वगैरह, NET वगैरह है या नेशनल नेट की परीक्षा वर्ष में कम से कम 2 बार ऑनलाइन मोड में आयोजित कराने का भी प्लान इसका है। इससे ये फ़ायदा होगा, पेपर लीक रुकेंगे, धोखाधड़ी, घोटाले, पुराने पाठ्यक्रम आदि जो प्रॉब्लम है उनको सॉर्ट आउट। तो अपने को इतना पता होना चाहिए कि राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी कौन से मंत्रालय के अंदर में आती है? मानव संसाधन विकास मंत्रालय के अंडर में आती है। और ये क्या काम करती है?
एग्जाम कंडक्टिंग एजेंसी है, टॉप मोस्ट एग्जाम कंडक्ट। इसके अलावा पाई का विद्रोह की बात पहले भी कर चुके हैं कि प्रधानमंत्री ने पाई का विद्रोह पर एक स्मारक टिकट और सिक्का जारी किया। तो और इसके अलावा इसकी खास बात क्या है कि भुवनेश्वर के उत्कल यूनिवर्सिटी में, कौन सी यूनिवर्सिटी में, उत्कल यूनिवर्सिटी में एक चेयर की स्थापना भी की गई है पाई का विद्रोह के लिए। तो पहली बात तो पाई का विद्रोह कब होता है, 1817 में हुआ था ईस्ट इंडिया कंपनी के विरोध में। किसके लीडरशिप में हुआ था? खुर्दा के शासक थे जो परंपरागत जगन्नाथ मंदिर के संरक्षक थे, उनको अडॉप्ट कर लिया था। तो बख्शी जगबंधु के नेतृत्व में ये पाई का विद्रोह 1817 में हुआ था, क्योंकि खुर्दा के शासक परंपरागत जगन्नाथ मंदिर के पृथ्वी और भगवान जगन्नाथ के उपशासक भी थे, लेकिन अंग्रेजों ने उन पर आधिपत्य कर लिया। तो फिर ये उन्होंने पाइक जो जनजाति उन्होंने ये विद्रोह किया था। तो किसके नेतृत्व में? बख्शी जगबंधु के नेतृत्व में 1817 में। और कौन सी यूनिवर्सिटी में चेयर स्थापित की पाई का विद्रोह पर? उत्कल यूनिवर्सिटी भुवनेश्वर में। अगले जो क्या है, राष्ट्रीय सफाई कर्मचारी आयोग NCK, नेशनल क्लीनिंग कर्मचारी जो आयोग है, उसने सिफारिश किया है कि भाई मैनुअल जो स्क्वेंजिंग है, यानी कि वो मैनुअल स्क्वेंजिंग का मतलब है कि हाथों से मानव के द्वारा सफाई कर्मचारी रादर देन मशीनों के द्वारा, तो उसको समाप्त करने के लिए, मैनुअल स्क्वेंजिंग को समाप्त करने के लिए हर स्टेट के अंदर राज्य सफाई कर्मचारी आयोग होना चाहिए। ऐसी संस्तुति किसने की? राष्ट्रीय सफाई कर्मचारी आयोग ने। इसकी स्थापना कब हुई थी? राष्ट्रीय सफाई कर्मचारी आयोग की स्थापना 1993 में हुई थी। और तब ये क्या था? एक संवैधानिक निकाय था, स्टैट्यूटरी बॉडी थी। लेकिन 2004 में क्या, ये अधिनियम लैप्स हो गया। और लैप्स होने के बाद में अभी ये कैसा है? नॉन स्टैट्यूटरी या गैर वैधानिक निकाय। कौन? राष्ट्रीय सफाई कर्मचारी आयोग। तो इसकी स्थापना कब हुई थी? 1993 में हुई थी। और अब ये कैसा है? गैर वैधानिक निकाय है। हर साल ये किसके अंडर में काम करता, किसको अपने रिपोर्ट सौंपता है? तो सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय को ये रिपोर्ट सौंपता है। कौन? राष्ट्रीय सफाई कर्मचारी आयोग। और इसके लिए मैनुअल स्क्वेंजर और उनके पुनर्वास अधिनियम 2013 में सरकार के द्वारा लाया गया था कि भाई सेप्टी टैंक वगैरह के अंदर मैनुअल स्क्वेंजिंग को बंद किया जाए। और अब ये सिफारिश की है कि भाई हर राज्य के अंदर राज्य सफाई कर्मचारी आयोग होना चाहिए। दैट इज़ आवर टुडे लेक्चर सीरीज। आई एम लिटिल बिट बिजी बट आई विल ट्राई टू डू मैनेज इट। तो आज के क्या क्या सवाल है, होप सो यू सब लोग जल्दी रिप्लाई करें। पहला जो सवाल है, पाई का विद्रोह कब हुआ था? पाई का विद्रोह कब हुआ था? पाई का विद्रोह के लिए कौन सी यूनिवर्सिटी में एक चेयर की स्थापना की गई? पाई का विद्रोह के लिए कौन सी यूनिवर्सिटी में एक चेयर की स्थापना की गई? तीसरा, राष्ट्रीय सफाई कर्मचारी आयोग कौन से मंत्रालय को अपनी रिपोर्ट सौंपता? राष्ट्रीय सफाई कर्मचारी आयोग कौन से मंत्रालय को अपनी रिपोर्ट सौंपता? चौथा, भारत का सबसे लंबा सड़क रेल पुल बोगीबिल सड़क रेल पुल कहाँ बनाए जा रहे हैं? कौन से दो राज्यों के मध्य बनाए जा रहे हैं? और कौन सी नदी के ऊपर बनाए जा रहे हैं? होप आप सब जल्दी रिप्लाई देंगे। थैंक यू सो मच। इसके अलावा एक हम्बल रिक्वेस्ट हो रही थी कि भैया मिशन 1000 और हमने टारगेट लिया था कि दिसंबर तक हम इसको अचीव कर लेंगे, बट वी आर स्टिल टू फार। हम बहुत दूर हैं, अभी तक 653 तक पहुँचे। तो दैट इज़ हम्बल रिक्वेस्ट कि आप इसको सक्सीड करें, क्योंकि दैट अफेक्ट आवर मोरल। कहीं ना कहीं हमारे मोरल को अफेक्ट करेगा। तो इसलिए आप सब रिमेनिंग 7 डेज में पार्टिसिपेशन को बढ़ाएं और 1000 सब्सक्राइबर तक अपना पार्टिसिपेशन दें। होप सो आप सब इस मिशन से जोड़ेंगे। थैंक यू सो मच। टेक इट एज ए पर्सनल।